हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है डिस्कवर 125। देखिए फ्रेंड्स, इसमें साउंड कैसा आ रहा है। तो फ्रेंड्स, वीडियो के बनने से पहले एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। हेलो फ्रेंड्स, देखिए ये है डिस्कवर का देखिए 125 सीसी है ये। देखिए फ्रेंड्स, और आइए फ्रेंड्स, अब इसमें हम दिखा रहे हैं आप लोगों को ये कैसा साउंड है। और इस साउंड देखिए फ्रेंड्स, ये कहाँ से साउंड आ रहा है। अभी हम इसको प्लग लगाकर उसके बाद हम स्टार्ट में दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स वीडियो को स्किप मत कीजिए, नहीं तो आप लोगों को समझ में भी नहीं आया। देखिए फ्रेंड्स, इसमें साउंड कैसा आता है। देखिए फ्रेंड्स, अब हम की लगा स्टार्ट करके उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको स्टार्ट कर दिया। और देखिए फ्रेंड्स, इसका आवाज़ साउंड सुनिए, उसके बाद आप बताइए फ्रेंड्स इसका आवाज़ कैसा है। देखिए हाँ, तो फ्रेंड्स आप लोग सुन लीजिए। देखिए फ्रेंड्स, इसका साउंड कैसा है। आइए फ्रेंड्स, अब हम बता दें इसमें प्रॉब्लम कहाँ से है। हाँ तो फ्रेंड्स देखिए, हमने इसका प्लग भी चेक कर लिया है। प्लग चेक करने के बाद दोनों प्लग जो है प्लग चेक कर लिए है। इसमें छोटा वाला ही प्लग लगाया है, बड़ा प्लग लगाने से भी ऐसा साउंड आ जाता है। तो फ्रेंड्स, अब हम देखिए फ्रेंड्स, इसका टैबिट कवर जो है उसको खोलेंगे। उसके बाद हम आपको बताएंगे कि इसमें प्रॉब्लम कहाँ से है। हाँ तो फ्रेंड्स, अब बढ़ते वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स, वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, ताकि हम आपके लिए ऐसा ही वीडियो और बनाते रहें। हाँ तो फ्रेंड्स, अब देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें प्रॉब्लम फाइंड आउट करते हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं इसका प्रॉब्लम और इसका साउंड जो है वो कहाँ से आ रहा था। हाँ तो फ्रेंड्स देखिए, हमने इसका टैबलेट कवर खोल लिए हैं। और आइए फ्रेंड्स, हम आपको बताते हैं, अगर कभी भी ऐसा प्रॉब्लम है तो इसके लिए फुल इंजन खोलने का कोई ज़रूरत नहीं। अगर आपको कोई मिस्त्री बोल रहा है कि इसका फुल इंजन खोलना पड़ेगा, उसका फिर से सेटिंग मिलाने पड़ेगा, तो सब आपको वैसा ही मान लीजिए न, आपसे पैसे लेने के लिए ऐसा बात बोला है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें प्रॉब्लम कहाँ से है, पहले प्रॉब्लम फाइंड आउट करें, उसके बाद इंजन खोले या ना खोले, उसके बाद आप लोग सोचे या फिर कोई अच्छी मिस्त्री से दिखाइए। हाँ तो फ्रेंड्स देखते हैं, अब बढ़ते वीडियो की तरफ। देखिए फ्रेंड्स, ऐसा आप लोगों का साउंड तो सुन ही लिया है। तो आइए फ्रेंड्स, अब हम आपको बता देते हैं यहाँ से आप लोगों को दिख रहा होगा या नहीं दिख रहा होगा। देखिए फ्रेंड्स, ये स्पॉकेट हो गया। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये स्पॉकेट का अंदर में देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को थोड़ा थोड़ा दिखा भी रहा होगा, अंदर का जो बैरिंग है वो बैरिंग फूट गया है। हाँ तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों को अच्छी तरह से देखिए फ्रेंड्स, यहाँ इस होल में से देखिए और इस होल में से देखिए, आपको नहीं दिखा रहा है। और नीचे वाला होल में से देखिए फ्रेंड्स, आपको बॉल दिखा रहा होगा। इस होल में से देखिए फ्रेंड्स, ये थोड़ा मोबाइल से हम वीडियो बना रहे इसलिए थोड़ा जूम जो है उसका अच्छी तरीके से नहीं काम कर। देखिए फ्रेंड्स, हाँ तो फ्रेंड्स आइए, अब हम बढ़ते वीडियो की तरफ। इसको खोल के उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप मत कीजिए। हम अब ये चारों नोट जो होता है हेड का, 1 2 और 1 3 और 4, और चारों नोट खोलेंगे, स्पॉकेट खोलेंगे। उसके बाद चारों नहीं खोलेंगे फिर भी होगा, ये 2 खोल देंगे तो निकल जाएगा। ये दोनों खोलेंगे और स्पॉकेट खोलेंगे। उसके बाद हम आपको दिखा देते हैं, सिर्फ ये दोनों खोलना पड़ेगा, वो अंदर वाला वो दोनों वो नहीं खोलेंगे। फिर ये और ये खोलिए, और ये टाइप ये जो है स्पॉकेट ये खोलिए और ये नट खोलिए। उसके बाद वो कैमसापट्टी निकल जाएगा। और निकाल के हम आपको दिखाते हैं कि हाँ ये कौन सा बैरिंग फूटा है जो ऐसा साउंड कर रहा था। तो फ्रेंड्स देखिए, अब हम खोलने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, ताकि हम आपके लिए ऐसा वीडियो बनाते रहें। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसको खोल लिए हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, हम इसको हटाया। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, अंदर में इसका बैरिंग का कौन सा बैरिंग फूट गया है वो हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स, एक हाथ से बनाया, थोड़ा डिस्टर्ब हो रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, इसका बैरिंग जो है पूरा फूट गया है। आप लोगों को दिखाई रहा होगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ का अंदर का जो बैरिंग है वो फूट गया है। यहाँ से भी एक बॉल निकल गया है। ऐसे करके देखिए फ्रेंड्स, बैरिंग फूट गया है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसको चेंज करके उसके बाद हम आपको स्टार्ट करके दिखाते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, इसका साउंड ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, यही है वो कैमचाप हमने बाहर निकाल लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें का पूरा बैरिंग जो है फूट गया है, इसीलिए ऐसा साउंड कर रहा था। तो कभी भी ऐसा साउंड आए तो फ्रेंड्स, आप लोग सबसे पहले अच्छे मिस्त्री के पास जाए। उसके बाद उसको बोलिए कि हेड खोल के चेक करने के लिए, और इसमें का जो बैरिंग है वो चेक करिए। और उसके बाद आप इंजन खोलाएं। अगर इस ऐसा बैरिंग फूटा रहेगा तो आप बैरिंग लगा देंगे, उसके बाद आपका साउंड खत्म है। तो फ्रेंड्स, अब हम सेट करेंगे, उसके बाद हम आपको दिखा देते हैं इसमें का साउंड गया या है ये है। हाँ तो फ्रेंड्स, अब बढ़ते वीडियो की तरफ, सेट करेंगे, उसके बाद हम आपको दिखा देंगे।
हाँ तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने इसको स्टार्ट कर दिया। हाँ तो फ्रेंड्स हमने इसको देखिए फ्रेंड्स हमने इसको पूरे अच्छे तरीके से सेट कर दिया। अब हम इसको स्टार्ट करने जा रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स अब स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्ट कर। ये देखिए फ्रेंड्स, हाँ तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने इसको स्टार्ट कर दिया है। और देखिए फ्रेंड्स अभी थोड़ी सी भी आवाज़ नहीं आ रहा है, आप लोग थोड़ा गौर से सुनिए फ्रेंड्स। ये देखिए फ्रेंड्स अभी थोड़ी सी भी साउंड नहीं आ रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स अब इसका साउंड सुनिए फ्रेंड्स। और इससे पहले देखिए फ्रेंड्स कैसा आवाज़ आ रहा था और अभी तो। हाँ तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दो ताकि हम आपके लिए ऐसा वीडियो बनाते रहें। लेकिन कभी भी ऐसा प्रॉब्लम है तो हमारे इस वीडियो को जरूर देखें। उसके बाद अगर उसकी बैरिंग अगर ठीक रहे उसके बाद आप दूसरा चीज़ खोलिए, नहीं तो सबसे पहले आप कैन साफ खोलिए और उसको चेक करिए उसका बैरिंग कैसा है। बस फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। ठीक है फ्रेंड्स, बाय।